हेलो जी, वेलकम बैक। अस्सलामु अलैकुम। मैं शेख इम्तियाज़ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल शेख व्लॉग 96 ओनली ऑन ट्रैक्टर फॉर सेल चैनल। सिर्फ़ और सिर्फ ट्रैक्टरों का फॉर सेल चैनल, ज़रिए इम्प्लीमेंट और ज़रिए औज़ारों वाला फॉर सेल चैनल। ज़मींदारों के लिए ख़ास यूट्यूब चैनल ओनली ऑन ट्रैक्टर फॉर सेलों का। ठीक है, तो जनाब आज आपकी खिदमत लेके आया हूँ फिएट का 480 साहब फॉर सेल है। फ्रेश पीस ट्रैक्टर है जनाब, बिल्कुल ही 14 आने पास है। जेनवन टायर, जेनवन नट काबला, बिल्कुल अनटच ट्रैक्टर है। जेनवन 1000 घंटा चला हुआ ये ट्रैक्टर जनाब देख सकते हैं, सिंधी पट्टी वाला है, सिर्फ 1000 घंटा चला हुआ है जेनवन। बाकी ट्रैक्टर का रिव्यू कराते हैं। इंजन मैकेनिकल का फ्रेश जो खड़ा है आप लोगों को पता है, तो फ्रेश ट्रैक्टर जो है 0 मीटरी है, 14 आने पास है मुकम्मल। गाड़ी का रिव्यू कर लें उससे पहले जिस भाई ने अभी तक मेरे को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें, साथ ही फेसबुक पेज को फॉलो कर दें। फेसबुक पेज भी शेख व्लॉग 96 के नाम पे बना है, उसको भी फॉलो कर लें। जो दोस्त भाई अहबाब यूट्यूब पे वीडियो नहीं देख सकते तो वो फेसबुक पेज फॉलो कर लें और फेसबुक पेज पे देखा करें वीडियो की परफॉर्मेंस वीडियो और फॉर सेल वीडियो। और वीडियो पे लाइक भी कर दें और कमेंट कर दें आप किस सिटी से वीडियो देख रहे हैं। तो गाड़ी का रिव्यू देते हैं, डिटेल देते हैं जनाब। ये जनाब 2020 मॉडल है, फिएट 480 साहब। ये इसकी फ्रंट लुक है, चेक करें। पेंट क्वालिटी न्यू हॉलैंड की भी अच्छी है, फिएट साहब 480 की भी। ये तो वैसे भी अच्छे ट्रैक्टर हैं और इससे अच्छे जो हैं न्यू हॉलैंड के जो सबसे बेस्ट ट्रैक्टर माना जाता है वो मेरे हिसाब से गाजी साहब हैं। गाजी 65 HP बेस्ट ट्रैक्टर माना जाता है न्यू हॉलैंड। ये कुछ इस तरह के इसकी फ्रंट लुक है, ये साइड लुक है। टायर, रिम, मडगार्ड, शो पेटी का देख सकते हैं। बहुत ही अंटीक ट्रैक्टर है, बहुत प्यारा ट्रैक्टर। 14 आने जो पास है तो न्यू ही समझें आप, 1000 घंटा चला हुआ। तो 20 का मॉडल है, ठीक है। और इसका जो प्राइस है वो आपको बताता हूँ, वो है इसकी 58 लाख रुपए। 2020 मॉडल 18 लाख रुपए प्राइस कीमत। और इसकी जो लोकेशन है ज़िला लिया सिटी फतेहपुर शहर। फतेहपुर शहर में ये ट्रैक्टर देखा जा सकता है। जिस भाई की समझ में मालिक मोबाइल नंबर स्क्रीन पे शो हो रहा है। मालिक से लेन देन का हमारा कोई ताल्लुक नहीं, लेन देन मालिक के साथ हमारा काम है वीडियो बना कर लगा देना। मैं आप लोगों की खिदमत में लेकर आता हूँ हर किस्म ट्रैक्टर पार्सल वीडियो, ओल्ड एंड न्यू मॉडलों की, मैसी फर्गूसन की, फिएट की, न्यू हॉलैंड, उर्सस, MTZ, IMT, ऑल ट्रैक्टरों। ठीक है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर दें और कमेंट कर दें। तो जनाब आज आपकी खिदमत में लेके आया था ये 480 साहब फॉर सेल। बाकी किसी और भी ने कोई भी ट्रैक्टर या जरिए फॉर सेल करना हो तो मोबाइल नंबर मेरा डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, इस नंबर पे मेरे साथ रब्ता करें व्हाट्सएप पे, तो मैं आप लोगों की डिटेल वीडियो की बनाने की समझा दूंगा व्हाट्सएप। तो यूट्यूब पे वीडियो ट्रैक्टरों की लगा फ्री, जिस भाई भी ने कोई भी ट्रैक्टर फॉर सेल करना हो यूट्यूब पे वीडियो लगवानी हो तो रब्ता कर लें। बाकी वीडियो पूरा देखा करें, वीडियो पूरा देखने पे आपको सारी डिटेल मिलती है, मॉडल तो लोकेशन। वीडियो पे लाइक कर दें, कमेंट कर दें। बाकी मुझे तो इजाज़त, मिलेंगे इंशाल्लाह एक नई वीडियो के साथ। आज बनाते हैं बाई लास्ट वीडियो। थैंक्स फॉर वॉचिंग।